अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ईद कुर्बान करीब आती जा रही है और आपके घर में जब ऐसा कोई इवेंट आता है, जब कुर्बानी का मौका होता है, तो क्यों ना घर के अंदर गहमा गहमी हो और मुख्तलिफ़ किस्म के पकवान ना बने, तो ये हो नहीं सकता। तो बड़ी ईद पे बड़ी बचत के हवाले से आपकी तमाम ज़रूरियात को पूरा करने के लिए हम लाए हैं आपके लिए हायर का ये चरखा मॉडल। ये मुकम्मल डिजिटल है और इसके अंदर 101 रेसिपीज बेल्टन हैं और ये तमाम वो आपके वर्क है जो कर सकता है, जो पिज़्ज़ा है, केक है, बारबेक्यूज़ है, पॉपकॉर्न है, राइस हैं, ये सब झटपट आपकी कमांड के मुताबिक, आपकी डिमांड के मुताबिक वर्क करता है। और इसके अंदर हर वो खूबी मौजूद है, इस पर कोई भी बर्तन भी आप अपनी मर्ज़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें ज़बरदस्त किस्म का ये डिफ्रॉस्ट का फीचर, ग्रिल का, हर चीज़ वो है जो आपके लिए आसानी पैदा कर देगी और आप अपनी ज़िंदगियों को आसान बनाएं। हायर पाकिस्तान इस पर 2 साल की मेगाट्रॉन ट्यूब वारंटी देता है, जो आपके इसे क्लेम कर सकते हैं। ज़बरदस्त किस्म का ये माइक्रोवेव ओवन है। हायर इंस्पायर्ड लिविंग।